मेरे लिए ट्रैवल क्या है, बहुत सारे लोगों के लिए ट्रैवल लेट्स से ये होगा कि आप पेरिस गए, आपने आईफिल टावर के सामने तस्वीर खींची, बाकी सारे दिन आपने जो है जाके निहारी खाई और आपने शॉपिंग की, राइट? कल्चर में आप इंटीग्रेट किसकी बात हो रही है? So for me, that is travel वो एक checklist है, right? But for me, it's about really making friends over there. Maybe even, spending more time doing business. Integrate करना, असल में culture को समझना. जब आप culture को समझते हैं तो फिर आपको... I'm very happy you are on the show today.